मोहब्बत की अमर बेल में हमेशा हाइसिंथ के फूल लगते हैं। तुमने कभी हाइसिंथ का फूल देखा है ज़री? हाइसिंथ का फूल जिसकी पंखुड़ियों पर तासुफ के आंसू मुंजमद हो और जिसकी मखमली दिल से जुदाई की खुशबू आए। लेकिन तुमने तो हाइसिंथ का फूल देखे बगैर ही अपने दिल के नहाचे पर क्यूपिड देवता को सुलाया, और फिर आप एक रात पिछले पहर उसका गला घोंट दिया। मोहब्बत का खेल गजंफा का खेल नहीं होता ज़री। फिर तुमने इसे बच्चों के पास ही क्यों समझा? ये तो एक बुछारत है, एक बिंत है जिसकी समझ बरसों नहीं आती। तुम तो अभी फ्लैट बूट पहनती थी, कंधे पर 2 चोटियों में सुर्ख रिबन डालती थी। तुम्हारी उम्र आइसक्रीम खाने और नट बॉल खेलने की थी। फिर तुमने सांप की बांबी में हाथ क्यों डाला? तुमसे किसने कहा था कि पारे का कश्ता इतनी आसानी से बन जाता है? तुमने मोहब्बत के लिए जो हदफ चुना वो बड़ा पुरपेच था। कैसी अजीब सी बात है कि मेरी मोहब्बत तुमसे माहरूफ के तवस्सुत से हुई। अगर वो खजस्ता सूरत लेकिन मनहूस लड़की मेरी ज़िंदगी में ना आती तो तुम्हारी मोहब्बत का सरबंद चश्मा मेरे दिल में कभी ना फूटता। तुम्हारी मोहब्बत मेरे दिल में इस तरह बिछी है जैसे किसी पुराने मज़ार पर ताज़ा फूलों की चादर, नई अक़ीदत का इजहार। इस मुनक़्क़द में तुम्हारी मोहब्बत मदफन है और तावीज़ पर हाइसिंथ के फूलों की ताज़ा चादर तनी, जिनके मोमी वजूद पर तासुफ के आंसू मुंजमद हैं। इनकी मखमली जेल से जुदाई की खुशबू आती है, मौत की ठंडी बास उठती है। हाइसिंथ फूल की कहानी सुनी है तुमने? नहीं, और मैं सुनना भी नहीं चाहता। मेरी एक कज़न मुझे फिल्मी कहानियाँ सुनाया करती थी, मैं कभी उनके घर नहीं जाता था। हाइसिंथ की कहानी फिल्मी नहीं है आसिफ, ये तो दुख के फूल की दास्तान है। ऐसा फूल जिसमें मोहब्बत का मदफन है। मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। मेरी क़ुव्वत मुदाफ़अत जवाब दे चुकी थी। सारे में समस्तानी हवाओं की सीटियाँ बज रही थी। चरखे की माल घूम रही थी और उम्मे कुलसूम इल्तिजा कर रही थी, रो रही थी, फी सबीलिल्लाह, फी सबीलिल्लाह। आयडा अपने आप से बोली, कहते हैं कि देवता पालो की दोस्ती एक यूनानी नौजवान से थी। हाइसिंथ नामी ये नौजवान हुस्न में बेमिसल था। अंगूर के पत्तों का ताज पहने, अखरोट की मकड़ी की कमान संभाले, चीते की खाल में मलबूस जब वो पहाड़ों से उतरता तो यूनान की दोशीज़ाएं पानी भरना भूल जाती। खुद अपालू सूरज की तरह पलक झपके बगैर उसकी तरफ तकता चला जाता। लेकिन अपालू और हाइसिंथ की दोस्ती चंद रोज़ा थी, अपनी मौत के एहसास से खुद लरज़ा। ये बताओ आसिफ, हर खूबसूरत चीज़, हर मुकम्मल मिलाप चंद रोज़ा क्यों होता है? क्यों होता है? बताओ ना। मैं चुप रहा। मेरी आफियत इसी में थी कि मेरे मुंह से कुछ ना निकले। सुनो आसिफ, अभी हाइसिंथ और अपालू पर मोहब्बत की अव्वलीन सरशारी तारी थी कि हाइसिंथ गया। ये बताओ, जब मोहब्बत का नशा चढ़ा तब मौत का हादसा हो तो अलमिया ज़्यादा है कि मोहब्बत का नशा उतर जाने पर? यानी दोनों में से कौन सा बड़ा अलमिया है? नील के पानी गूंज बनकर मेरी तरफ बढ़े। मैं जल्दी से उठा और उसकी कुर्सी पर झुक कर बोला, ये मेरी आखिरी शाम है परदेस में, इसे यूं मुस्महिल ना करो। आओ बाजार चलें। वो अपनी जगह से
اٹھے بغیر بولی، تبھی کہا کرتے ہو کہ مشرق کے لوگ دل کے معاملے بہتر سمجھتے ہیں۔ میں اس کا طعنہ کھا کر بیٹھ گیا اور وہ بولتی چلی گئی۔ ہائسنت کی قبر پر اپالو کے اتنے آنسو گرے کہ ایک دن قبر سے ایک پودے نے سر نکالا، ہولے ہولے اس میں شاخیں نکل آئیں اور پھر ایک پھول کھلا، ارغوانی رنگ کا، ہائسنت کا پھول۔ جب اپنے دیس لوٹ جاؤ تو یاد رکھنا کہ آئیڈا کو ہائسنت کے پھولوں سے عشق تھا، عشق۔ میں نیل کے پانیوں میں جھلملاتی بتیوں کا رقص دیکھنے لگا، ارغوانی بتیاں، آسمانی بتیاں، گڈ مڈ پھولوں کی قطاریں۔ آئیڈا نے ایک چھوٹی سی سسکی لی، سینے کے پہلو کی ہڈیوں میں ایک چھوٹا سا زلزلہ آیا اور وہ میرے کندھوں پر دونوں ہاتھ رکھ کر بولی، جانتے ہو ہائسنت کی پگڑیوں پر کیا لکھا ہوتا ہے؟ جانتے ہو آصف؟ نہیں۔ اس کے ہاتھوں کا دباؤ شکنجے کی طرح بوجھل بھی تھا اور آسمان میں تیرنے والے پر کی مانند ہلکا بھی۔ ہائسنت پچھتاوے کا پھول ہے، محبت کا مدفن۔ اس سے جدائی کی خوشبو آتی ہے، اس میں تمناؤں کا لہو جھلملاتا ہے۔ اس کی ہر پنکھڑی پر لکھا ہوتا ہے افسوس، صد افسوس۔